Hello students, now come to the phonic sound. What is phonic sound? Phonic sound होता है जैसे ए, मैंने पढ़ाया था आपको ए ई आई ओ यू। तो ए ई आई ओ यू में मैंने आपको फर्स्ट टर्म में भी दिया था एग्जाम में ये phonic sound। तो ए का साउंड अलग अलग जगह पे अलग अलग होता है। तो इसलिए मैं हमेशा कहूँगी आप लोगों को, जब भी स्पेलिंग्स हो तो आप टीचर्स का सुनिए और टीचर्स के हिसाब से ही प्रैक्टिस कीजिए। क्योंकि हम आप अगर सोचोगे कि ए का उच्चारण हमेशा एक हो, ऐसा नहीं हो। जैसे यहाँ पे एम ए म, एम ए में एन मैन है, पी एन पेन, जे ए आर, देखिए जे ए जा हो गया, यहाँ एम ए है, यहाँ ए का उच्चारण हो रहा है ए, एम ए एन मैन, पी एन पेन, तो यहाँ पे पी और ए पे बन रहा है, एक ही मात्रा लग रही है। यहाँ पे जे ए जा आ हो रहा है, जे आ जा, सी ए का, सी से क, ए से आ, का, यहाँ पे फिर ए हो गया, वी एन वैन, एफ एन फैन। तो आपको थोड़ा सा, जब भी आप क्लास में रहोगे, टीचर्स किस तरह से किस प्रोनाउंसिएट कर रहे हैं आप उसे ध्यान दीजिए। और ये जो है इसे कहते हैं रीड अलाउड, जोर जोर से पढ़िए। बैट, कैट, मैट, हैट, दैट, ये क्या है? ये है राइमिंग वर्ड। राइमिंग वर्ड क्या होता है? जैसे यहाँ पे सबके बीच में एटी एटी है, सबके लास्ट में, तो हमें वो साथ में लगा करके बोलना है। और बी मीन्स ब, सी मीन्स क, एम मीन्स म, एच मीन्स ह, और टी एच मीन्स द। ठीक है। बी ए टी बैट, सी ए टी कैट, एम ए टी मैट, एच ए टी हैट, टी एच ए टी दैट। डब्ल्यू ए डबल एल वॉल, बी ए डबल एल बॉल, टी ए डबल एल टॉल, एच ए डबल एल हॉल, एफ ए डबल एल फॉल, एच ए टी हैट, बी ए टी बैट, डब्ल्यू ए डबल एल वॉल, बी ए डबल एल बॉल, एफ ए डबल एल फॉल, सी ए टी